सरजमीन हिंदुस्तान, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर आरिफ कुरैशी और आप देख रहे हैं जी आरिफ जी यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, एक शेर के साथ शुरुआत करता हूं कि विचार लो के मौत हो, मौत से ना डरो कभी, और मरो परंतु यूं मरो कि याद करते रहें सभी। हमेशा इस तरीके के काम करते रहना चाहिए कि मौत के सैकड़ों साल बाद लोग आपको जरूर याद करें, वरना ये धन दौलत जर जायदाद कुछ नहीं है, ये नथिंग है, ये कुछ नहीं है, इसका कोई मूल्य नहीं है। आंख मिच गई, सब गया। जो आपने कमाया है वो दूसरे लोग इस्तेमाल करेंगे। तो इसलिए दोस्तों, कुछ ऐसा काम करते जाइएगा कि जिससे सारी दुनिया में आपका नाम हो और आपके मरने के सैकड़ों वर्ष बाद भी लोग आपको याद करें। ये आज की मेरी ताकीद और आपके लिए एक सीख थी कि विचार लो मौत हो, मौत से ना डरो कभी, मरो किंतु यूं मरो कि याद करते रहें सभी। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ खांसी जैसी घातक बीमारी के लिए, चाहे वो सूखी खांसी हो या बलगमी खांसी हो या कि किसी भी प्रकार की खांसी हो, मैं आपको उसके लिए बहुत ही अच्छा और आजमूदार नुस्खा बताने जा रहा हूँ। मेरे भाइयों, ये दवा जो है, यहाँ तक कि आपको ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी की खांसी में भी बहुत ही अच्छी लाभदायक है, जो आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। चूंकि मैं अपने अस्पताल में इसका बहुत ज्यादा उपयोग करता हूँ, इसलिए मैंने इसका बेहतरीन 100% रिजल्ट देखा। तो मेरा मन बना कि चलिए आप लोगों को इस दवा से क्यों महरूम रखूं, और मुझे इस दवा को आपको बता देना चाहिए। तो इसलिए मैंने आपको ये दवा बताने का फैसला किया है। तो दोस्तों, देखते रहें जी आरिफ जी यूट्यूब चैनल। मैं डॉक्टर आरिफ कुरैशी। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं दवा को दिखाने और बताने के लिए। ये आप देख लीजिएगा, इसका नाम है मेरे भाइयों अक्षीर सुरफा। जी हाँ दोस्तों, अक्षीर सुरफा है, और ये केवल 5 ग्राम की आती है और इससे बड़ी भी आती है। इसको इस्तेमाल करने का तरीका बताऊंगा, तो वीडियो को आखिरी तक देखें। और मेरे भाइयों, अगर अभी तक हमारा जी आर एफ यूट्यूब चैनल आपने सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन नहीं ऑन किया है, तो आप नोटिफिकेशन ऑन कर लें, ताकि आपको हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चूंकि ये इस तरीके की दवा है जो मुझे यहाँ पर बनानी पड़ रही है ऑफिस में बैठकर, नहीं तो मैं अक्सर आपको खेत खलियान के दर्शन कराता हूँ, आप लोगों को अच्छी अच्छी जगह दिखाता हूँ। तो ये चलिए दोस्तों, ये आपने देख लिया, ये आपको उर्दू में लिखा हुआ भी दिख रहा है, ये देख लीजिएगा अक्षीर सुरफा। इसकी अगर हम कीमत की बात करते हैं तो ये केवल छोटी शीशी आपको 36 रुपए में मिलेगी, और आपको बड़ी शीशी लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। आप इसी में ठीक हो जाएंगे। बड़े बड़े वैद्य इसका उपयोग करते हैं अक्षीर सुरफा का, और इसका खाने का तरीका मैं आपको बता दूं, और मैं आपको फिर भी बता दूं, पूरी दवा मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, पहली ही खुराक से आपको खांसी में आराम मिलेगी, चाहे जितनी पुरानी क्यों ना हो। अब मैं आपको इसको खोलकर दिखा रहा हूं कि अंदर इसके क्या आता है, किस तरीके की मटेरियल कंपनी बनाकर इसमें डालती है। तो इसका मटेरियल भी आप देख लीजिएगा, और आप यकीन मानिएगा, आपको बहुत ही ज्यादा इससे आराम मिलेगा। इसमें लिखा भी है, ये देख लीजिएगा, इसमें साफ लिखा हुआ है कि काली खांसी, खुश्क खांसी और किसी भी प्रकार की खांसी में बहुत ही लाभदायक है। तो ये देखिए, जब हमने इसके अंदर से निकाला तो इस तरीके का पैकेट इसमें निकल के आया है, और मैं आपको बहुत जल्दी और स्पीड में बता रहा हूं ताकि वीडियो ज्यादा बड़ा ना हो, कि वो दूसरी सिरप के बारे में भी आपको मैं जानकारी दूंगा दोस्तों। तो उसके बाद जब हमने इस तरीके की इसको निकालते हैं, तो निकालने के बाद आप ये देख लीजिएगा, ये वही है जिसकी, ये देख लीजिएगा आप, ये अक्षीर सुरफा इसका नाम है। और ये मेरे दोस्तों, मैं आपको पूरी तरीके से बता देता हूं कि ये आपको दवा खाना तिब्बिया मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ की निर्मित की गई दवाई है, और ये यूनानी दवाई है। आप बार कमेंट करेंगे कि सर किस कंपनी की क्या है, तो इसलिए मैंने पूरी चीज बताना फर्ज समझा। तो जब आप इस तरीके के इसको ले लेंगे, तो इसको आप जब खोलेंगे, तो आप क्या देखेंगे कि इसमें जो है, ये देख लीजिए, काला काली सी राख
प्रकार की आपको ये दिखाई देगी। ये है दोस्तों, इसे कहते हैं अक्षीर सुरफा। इसको आपको कैसे लेना है, आप इसको 1 ग्राम अपने हथेली पर निकाल लीजिए अंदाजा से, या कि 1-1 ग्राम की पुड़ियां बनाकर रख लीजिएगा। ये केवल 5 ग्राम मेडिसिन है, इसकी 5 पुड़ियां बनेंगी। और उसके बाद इसको आप शहद में मिलाइएगा, 1 चम्मच शहद मिला करके आप इस तरीके से अच्छे से मिला लेंगे, और मिलाने के बाद आप इसको स्टार्ट करके खा जाएंगे। और उसके बाद आधे घंटे के बाद पानी ले सकते हैं। और साथ में मैं आपको सिरप बता रहा हूं, जो कि चाहे टीबी की खांसी हो, चाहे जैसी भी हो, अगर इन 2 चीजों को आपने मिलाकर चलाया तो आपके लिए बहुत ही आजमूदार साबित होगी। और दोस्तों ये देख लीजिए, ये बहुत ही बेहतर है। ये जो लोग उर्दू पढ़े हैं वो उर्दू में देख लें, ये देख लीजिएगा। बाकी नाम तो मुझे बताना ही है इसका, ये देख लीजिएगा। देख लिया ना आप लोगों ने। हिंदी में लिखा हुआ भी आप देखें। इस सिरप का नाम भी आप जान लें, इस सिरप का नाम है हयातीन। इसके अंदर से भी मैं आपको दिखा देता हूं। ये देखिए, ये है दोस्तों हयातीन। मुझे यकीन है अगर आप लोगों ने इसको ले लिया तो ट्यूबरक्लोसिस भी इससे सही हो जाता है, यहां तक कि टीबी भी। और दोस्तों बहुत ही आजमूदार है, और इसकी आप 8 से 10 सीसी अगर पी लेते हैं तो आपको कभी जीवन में ट्यूबरक्लोसिस नहीं होगा। और अगर छोटा मोटा ट्यूबरक्लोसिस है तो वो भी आपका सही हो जाएगा। लेकिन ट्यूबरक्लोसिस के लिए मैं यही कहूंगा कि आप लोग सरकारी हॉस्पिटल जाकर के अपना इलाज ट्यूबरक्लोसिस का करवाएं, और सपोर्ट के लिए इस मेडिसिन का उपयोग अवश्य करें। नहीं तो खांसी में तो रामबाण नहीं, मैं तो कहूंगा कि बहुत ही बेहतर है, ये अर्जुन बाण है। ये देख लीजिएगा। और इसकी कीमत के बारे में अगर हम बात करते हैं तो इसकी कीमत है 360 रुपया। अब आपको लेनी कैसी है ये भी मैं आपको बता दूं। इसकी 4 ढक्कन आपको लेनी है। 4 ढक्कन दवा, आप चाहें तो 4 ढक्कन पानी के साथ ले लें, या कि ऐसे ही 4 ढक्कन सुबह, 4 ढक्कन दोपहर, 4 ढक्कन शाम को। 3 टाइम ये दवा लेंगे, जटिल से जटिल खांसी होगी तो आपकी खांसी पूरी तरीके से सही हो जाएगी। चाहे वो सर्दी की खांसी हो, चाहे वो एलर्जी की खांसी हो, चाहे जुकामी खांसी हो। दोस्तों इसके लिए सोचिएगा मत, ये जरूर लेकर आइए। इसे शहद के साथ लेना है और इसे आप ऐसे ही ले सकते हैं। तो दोस्तों भले ही थोड़ा वीडियो 8 मिनट का हो गया है, लेकिन आपको जानकारी मैंने बहुत अच्छी दी है और धीरे धीरे बोल कर दी है। तो दोस्तों अब मैं आपसे लेता हूं विदा। और हाँ, एक बात और कि अगर जिन भाइयों को हमारी दवा बताने में कोई कंफ्यूजन हो गया हो तो वो हमारा नंबर लिख सकते हैं 9451479641। ये है हमारा नंबर। तो देखते रहें ZRFZ यूट्यूब चैनल।